हेलो फ्रेंड्स, ये हमारे पास अनप्लग ब्रांड का टायर इन्फ्लेटर है। तो ये पावर कंज्यूम करता है डीसी 12 वॉट एयर कंप्रेसर आप कह सकते हैं। फ्रेंड्स, ये इसके टेक्निकल डिटेल है। मैक्सिमम जो प्रेशर ये भर सकता है आपकी गाड़ी में वो है 300 PSI। केबल लेंथ जो है इसकी फ्रेंड 2800 प्लस नेगेटिव 100 mm है। होज लेंथ जो है 470 प्लस नेगेटिव 50 mm है। डायमेंशन की बात करें तो 175 इंटू 70 इंटू 147 mm है। नेट वेट जो है 670 ग्राम के आसपास है। ऑपरेटिंग टेम्परेचर आप देखोगे -20 से लेकर 70 डिग्री प्लस है। ये इसके फीचर्स इसमें बताए गए हैं। इसमें जो है ब्राइट LED लाइट है फॉर द नाइट यूज, एनालॉग गेज एबिलिटी है। आप जो है इसमें यूनिट भी चेंज कर सकते हैं। चलिए फ्रेंड, इसको हम खोल कर देखते हैं कि ये हमारा कैसा ये हमारा टायर इन्फ्लेटर है। तो ये आपको 1200 से लेकर 1500 तक ऑनलाइन अमेज़न पर मिल जाए। ऑन ऑफ बटन होगा। आप जो है यहाँ पर अपने टायर में कितना प्रेशर है वो आप चेक कर पाएंगे। तो इसमें जो है डिजिटल नहीं है, एनालॉग गेज दिया गया है। ये इसकी LED होगी, तो शायद ये बिना उसके नहीं चलेगा। और ये स्पोर्ट्स वायर होगी। और फ्रेंड्स, ये आपका ये चार्जिंग पॉइंट है। तो आप चाहो तो कार के आगे जो सिगरेट वाला सॉकेट होता है उसमें लगा सकते हैं। ये देखिए, हमने इसको पावर दे दी है अपने DC एडाप्टर से। आप चाहो तो ये एडाप्टर भी आपको ऑनलाइन मिल जाता है। इसमें आप जो भी कार की एक्सेसरी है वो आप घर में आसानी से चला सकते हैं। ये देखिए, बड़ी आसानी से लग जाता है। तो ये हमने इसको, ये लाइट जल रही है, आप ये देखिए इसकी रोशनी काफ़ी अच्छी है। और आप जैसे ही ऑन करोगे तो ये हवा भरने लगेगा। तो चलिए, सबसे पहले जो है हम जो है चेक करते हैं कि हमारे इस टायर में क्या हवा है। तो इसमें बता देगा कि हवा कितनी है। कितनी? 20 पॉइंट दिखा रहा है। तो हम हवा चेक कर लेते हैं कि ये सही ढंग से बता भी रहा है कि नहीं। कई बार जो है ये गलत बता देते हैं। ये हमारे पास डिजिटल टायर गेज भी है जो कि आपको 600 से लेकर 700 तक आएगा। हमारी जो टायर की रीडिंग है वो है 17.8 है। तो ये बिल्कुल सही बता रहा था, 20 से थोड़ी कम ही दिखा रहा था। चलिए, अब जो हम इसमें आपको हवा भर के दिखाते हैं। वापिस लगा रहे हैं। तो इसका बड़ा फायदा होता है कि बाई चांस आपकी हवा टायरों से निकल जाए या पंचर हो जाए, तो अगर आपके ट्यूबलेस टायर हैं तो आप इसको हवा भर के आसानी से पंचर वाली दुकान तक ले जा सकते हैं। नहीं तो आप घर में तो हवा भर ही सकते हैं। तो हम इसको ऑन कर देते हैं। तो यहाँ से ऑन बटन दबाना, बहुत ही सिंपल डिजाइन है। ऑन कर दो। तो कैसे पता चलेगा कितनी हवा भर रही है? ये देखिए, इसमें हवा भरी जा रही है। तो जितने भी एयर कंप्रेसर या टायर इन्फ्लेटर होते हैं वो थोड़े से नॉइजी होते हैं। ये 30 हो गए, बंद कर दो। तो ये हमने भर दी है। अब जो हम इसको निकाल कर फिर चेक करेंगे कि भैया इसने हमारी हवा भरी भी है कि नहीं। तो ये हमने इसको निकाल देते हैं। और अब जो है ये हम अपने इस डिजिटल टायर गेज से चेक करते हैं। अब ये देखिए 30 के आसपास इसने भर दिए। तो बहुत ही अच्छा प्रोडक्ट है ये। मेरे ख्याल से 1200 या 1300 रुपए के आसपास है। फ्रेंड्स, ये था अबाउट। तो आप इस प्रोडक्ट को ऑनलाइन अमेज़न से भी खरीद सकते हैं हमारे दिए लिंक से। अगर आपने हमारा चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो आप कर सकते हैं। तो ये हमारा जो चैनल है सुखदेव तनेजा, इसके नीचे यहाँ पर रेड सब्सक्राइब लिखा हुआ है, इसको आपने जस्ट टच करना है। तो ये हमारा चैनल सब्सक्राइब हो गया। अगर आप हमारी लेटेस्ट वीडियो का अपडेट चाहते हैं अपने मोबाइल या टैबलेट पे, तो ये बेल वाला आइकन है, इसको आपने टच करना है। तो आप जो है सारे नोटिफिकेशन आपके मोबाइल पर या टैबलेट पे आएंगे।